साउंड को आस्कल्ट करने की लोकेशन क्या क्या हो गई? हर्ट साउंड को सुनने के लिए लोकेशन, हर्ट साउंड कौन से होते हैं वो कई बार पढ़ा रखा है कि S1 S2 S3 S4। अगर आप कोई मरीज की बॉडी बना देते हो, ध्यान रखिएगा, ये मान लो कि आपका कोई पेशेंट है, ये उसका स्टर्नम है जिसको मीडियो स्टर्नल थोड़ा अपने को आइडिया रहेगा कि कौन सा क्या है, तो ये उसका राइट हैंड बॉडी होगा और ये उसका लेफ्ट हैंड बॉडी होगा। हाँ, इसके ऊपर ये मुंडी भी होगा, ऐसी बात नहीं है, मुंडी नहीं है, ये लो मुंडी। चलो, अगर प्यारे दोस्तों मैं बात करता हूं पहले नंबर पे यहां पर सेकंड, ये रहा सेकंड, ये रहा थर्ड, ये रहा फोर्थ और ये रहा फिफ्थ। ध्यान से देखिएगा, इस प्रकार से अपने को हर्ट साउंड आस्कल्टेशन की लोकेशन मिलती है। राइट हैंड साइड में एक ही साउंड आता है जिसका नाम है एवोटिक साउंड। एवोटिक साउंड नो डाउट कहां से जनरेट होगा, तो एवोटिक वॉल से जनरेट होता है। एवोटिक साउंड आपको कहां मिलेगा, तो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, कौन सी साइड में, तो राइट हैंड साइड। नजदीक या दूर, तो नजदीक, किसके नजदीक, नियर टू मीडियो स्टाइनल, मीडियो स्टर्नल, मीडियो स्टर्नल के बिल्कुल नजदीक में देखने को मिलता है। मीडियो स्टर्नल के बिल्कुल नजदीक में देखने को मिलता है वो हर्ट साउंड कौन सा होता है, तो एवोटिक वॉल होता है, ध्यान रखिएगा। और जस्ट इस एवोटिक के अपोजिट साइड में कौन सा मिलेगा, तो पल्मोनिक मिलेगा, क्योंकि ध्यान रखिएगा एवोटा निकलता है लेफ्ट वेंट्रिकल से और पल्मोनिक निकलता है राइट वेंट्रिकल से। तो अगर मैं ये वाला साउंड आपके सामने, ये जैसे कि 1 बता दिया, ये 2 नंबर पे कौन सा देखने को मिलता है, तो याद रखिएगा सर इसको बोलते हैं पल्मोनिक। और पल्मोनिक कहां से दिखेगा, तो ये भी सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, लेकिन ये लेफ्ट साइड में, क्योंकि राइट साइड में एक ही साउंड आता है, राइट साइड में एक ही साउंड आता है, क्योंकि हर्ट का 1/3 पोर्शन राइट में और 2/3 पोर्शन लेफ्ट में। मैक्सिमम पोर्शन ऑफ द हर्ट ऑक्यूपाई इन लेफ्ट हैंड साइड, सो वी आर कॉल्ड हर्ट सिचुएटेड इन लेफ्ट साइड। बट मोस्ट कॉमनली हर्ट सिचुएटेड मीडियो स्टाइनल, हर्ट मीडियो स्टाइनल होता है, पूरा लेफ्ट या पूरा राइट में नहीं, एक तिहाई हल्का सा हिस्सा राइट में, बाकी पूरा लेफ्ट में। अब ये भी कहां है सर, ये भी नियर टू मीडियो स्टाइनल, एनएमएस का मतलब मीडियो स्टाइनल के नजदीक। इसके बाद तीसरा पॉइंट आता है जिसको बोलते हैं प्यारे दोस्तों अर्ब पॉइंट। तीसरा पॉइंट है जिसको क्या बोला जाता है, अर्ब पॉइंट। ये कहां दिखता है, थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में दिखता है, नियर टू मीडियो स्टाइनल होता है, और इसका नाम है अर्ब्स पॉइंट। अब अर्ब पॉइंट का मतलब होता है जहां एवोटिक और पल्मोनिक का साउंड अच्छा खासा जनरेट होता है, क्योंकि यहां ग्रूम बनता है। इसके बाद ये चौथे नंबर पे जो देखने को मिलता है, इस कंडीशन का लोकेशन है फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस, नियर टू मीडियो स्टाइनल, और इसे बोला जाता है ट्राइकस्पिड वॉल। क्या बोला जाता है, यहां कौन है, ट्राइकस्पिड वॉल देखने को मिलता है। और लास्ट में ये आपके सामने है, इसको थोड़ा लाल बना देता हूं क्योंकि ये थोड़ा फेमस है, और ये कौन सा है, 5वें नंबर का है, और इसकी लोकेशन भी क्या है, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। अरे ध्यान रखिएगा, लेफ्ट हैंड साइड और मिड क्लेविकुलर लाइन, ध्यान रखिएगा इस बार लाइन कौन सी है, मिड क्लेविकुलर लाइन है, और इसको नाम क्या दिया जाता है, मिट्रल वॉल नाम दिया जाता है। अरे इसको नाम क्या दोगे, मिट्रल वॉल नाम दिया जाता है। तो 5 चीजें आपके सामने निकल के आई। पहले नंबर पे एवोटिक आया, दूसरे नंबर पे पल्मोनिक आया, तीसरे नंबर पे अर्ब आया, चौथे नंबर पे ट्राइकस्पिड आया, और 5वें नंबर पे मिट्रल वॉल आया। सबकी लोकेशन ये 2 तो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में, अर्ब तीसरे में, ट्राइकस्पिड चौथे में, और मिट्रल 5वें में देखने को मिलता है। मिट्रल से ही अपन एपाइकल पल्स सुनते हैं, जिसको पल्स ऑफ मैक्सिमम इंपल्स के नाम से भी जाना जाता है। बच्चों में सबसे रिलायबल पल्स के रूप में एपाइकल पल्स को महसूस किया जाता है। ध्यान रखिएगा, इसको याद करने का तरीका है, ऑल पीपल एंजॉय द मैजिक। ध्यान रखिएगा, ऑल पीपल एंजॉय द मैजिक वाली लाइन ले सकते हो। ऑल का मतलब एवोटिक आता है सबसे पहले, उसके बाद पीपो और पल्मोनिक देखने को मिलता है, तीसरे नंबर पे ईपो और अर्ब आता है। अरे इसका मतलब ट्राइकस्पिड आता है, और सबसे लास्ट में क्या है, इसका मतलब मिट्रल देखने को मिलता है। तो ये मिट्रल हो जाता है, ये ट्राइकस्पिड हो जाता है, ये अर्ब हो जाता है, ये पल्मोनिक हो जाता है, और ये एवोटिक देखने को मिल जाता है। क्लियर है, एकमात्र तो राइट में है, बाकी सारे के सारे कहां हैं, तो सारे के सारे सर लेफ्ट में देखने को मिलते हैं। ठीक है, ये वाला कहां है, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में, ये भी कहां, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में, ये कहां, थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में, ये कहां, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, और ये कहां, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में होता है।
ठीक है, ये सारे के सारे क्या होते हैं, मीडियो नियर टू मीडियो स्टाइनल होते हैं, यानी स्टर्नम से नजदीक। और ये वाला होता है, ये कहां होता है, मिड क्लेविकुलर लाइन, यानी इस क्लेविकल से यहां लाइन खींचो, ये जो सॉरी ये जो लोगो बना हुआ है, इस लोगो से जस्ट थोड़ा सा नीचे आपको क्या देखने को मिल जाएगा, मिट्रल वॉल देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो ये वाली लाइन आप, बाकी इस लाइन को आप घुमा फिरा के कुछ नया भी बना सकते हो, वो भी कड़ी है, कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। जितने भी बच्चे कमेंट बॉक्स में बातें कर रहे हैं, उससे अच्छा तो क्लास को शेयर कर देते, क्योंकि जमीन पे बैठ के क्या आसमान को देखता है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, और मिला है हुस्न तो हुस्न की हिफाजत कर यार, संभल के चल मेरे यार, तुझे सारा जहां देखता है। पूरी दुनिया की नजरें टिकी हुई आपकी अपनी 360 डिग्री पे, और आपके आंकड़े अटकेंगे, आपके सेशन लड़खड़ाएंगे, तो काम कैसे चलेगा। क्लियर है, तो ये कुल मिलाकर के ये सारी लोकेशन। अब जो आप इससे ज्यादा जो कंफ्यूज होते हो वो होता है चेस्ट लीड प्लेसमेंट ऑफ ईसीजी, चेस्ट लीड प्लेसमेंट ऑफ ईसीजी, ईसीजी की चेस्ट लीड प्लेसमेंट के लिए। तो अगर मैं आपको बताऊं, वहां V1 होता है, वहां V2 होता है, वहां V3 होता है, वहां V4 होता है, वहां V5 होता है, और वहां V6 होता है। सीधी सी बात सुनो, एकमात्र लीड जो राइट हैंड साइड में है, बाकी सारी लेफ्ट में, बाकी सारी लेफ्ट में देखने को मिलती है, ध्यान रखिएगा। ये भी लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड और लेफ्ट साइड। अब ध्यान रखिएगा, अगर मैं बात करूं कि ये V1 कहां लगाई, तो V1 लगती है दोस्तों फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में। कहां लगती है, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में लगती है। और फोर्थ इंटरकोस्टल में कहां लगेगी, नियर टू मीडियोस्टाइनल। और जस्ट उसके सामने फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में कौन सी लगती है, तो V2 लगती है। यानी V1 इधर लगी, V2 इधर लगी, चौथे इंटरकोस्टल में लगानी है, दूसरे में तो हर्ट साउंड होता है, चौथे में कहां लगाई, चौथे में। उसके बाद में V3 को छोड़ो, ये सारी की सारी फिफ्थ इंटरकोस्टल में जाती है, ये सारी की सारी फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में जाएगी, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, ध्यान रखिएगा। और ये फिफ्थ इंटरकोस्टल में सर एक के ऊपर एक लगाएंगे क्या, नहीं, सबसे पहले यहां से निकलते ही पहली लाइन है जिसका नाम है मिड क्लेविकुलर, फिर है एंटीरियर एक्सिलरी, फिर है मिड एक्सिलरी। तो पहले नंबर वाली को लिखोगे मिड क्लेविकुलर, और उसके बाद में क्या लिखोगे, एंटीरियर एक्सिलरी, एंटीरियर एक्सिलरी, और उसके बाद लिखोगे मिड एक्सिलरी। ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, फोर्थ, 5, 6, और जो V3 छोड़ी है, V3 कहां होती है, तो याद रखिएगा इन बिटवीन V2 टू V4। अरे V2 और V4 के बीच में लगाई जाती है V3 को, तो चिंता नहीं करनी है, इनको रटने की आवश्यकता नहीं है। एकमात्र ईसीजी की लीड जो राइट हैंड साइड में लगती है वो V1, बाकी सब कहां लगेगी, लेफ्ट में लगेगी, V2, V3, V4, V5, V6। ठीक है, इसके अलावा अगर अपन बात करते हैं, पहली लीड कहां लगाई, फोर्थ में, जस्ट उसके सामने फिर से फोर्थ में, बाकी सारी कहां लगी, 5 पे, और ये कहां लगी, उसके बॉर्डर के बीच में लगी है। दैट्स क्लियर। तो कृपया करके इसको मिक्स मत कर देना V1 V2 वाली चीजों को, कि कौन सी चीज कहां या किस कदर से क्या जवाब लाती है। बोलो संवरिया सेठ की जय।